नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका भारत आयुर्वेदा पर, जहां हम आयुर्वेद के अनमोल ज्ञान से आपके स्वस्थ और सुरक्षित जीने के टिप्स देते हैं। सर्दी, खांसी और जुकाम ऐसी बीमारियां हैं जो अक्सर हम सबको परेशान करती रहती हैं और आयुर्वेदा में इसके बहुत प्रभावशाली उपचार उपलब्ध हैं। आज के इस वीडियो में हम 5 ऐसे आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो सर्दी और खांसी के लिए मॉडर्न मेडिसिन से भी ज़्यादा असरदार है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 है तुलसी। तुलसी को आयुर्वेद में दिव्य औषधि कहा गया है। चरक संहिता के अगध तंत्र में तुलसी एक वात और कफ नाशक गुणों का वर्णन है। यह रेस्पिरेटरी सिस्टम को साफ करने और शुद्धि करने के लक्षण कम करने में मददगार है। तुलसी की चाय या तुलसी का काढ़ा सर्दी और जुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। नंबर 2 पर है मुलेठी। दूसरा है मुलेठी, जिसे यष्टि मधु भी कहते हैं। अष्टांग हृदय में इसका वर्णन स्वर सुधारने और गले के रोगों को दूर करने के लिए किया गया है। गले की खराश, इन्फ्लेमेशन को कम करने में मुलेठी बहुत असरदार होती है। सर्दी और खांसी में इसका चूर्ण या मुलेठी की चाय फायदेमंद होती है। नंबर 3 पर है पिपली, लॉन्ग पेपर। पिपली औषधि है। इसे चरक संहिता में रसायन और अग्निवर्धक के रूप में भी वर्णन किया गया है। यह कफ को शामक करती है, मतलब कम करती है। सर्दी, खांसी और अस्थमा जैसी बीमारियों में भी मदद करती है। पिपली का चूर्ण या इसका छोटा सा टुकड़ा शहद के साथ लेना सर्दी और खांसी में बहुत असरदार है। नंबर 4 पर है अदरक। चौथी औषधि अदरक, जिसे आयुर्वेद में महाऔषधि भी कहा गया है। भाव प्रकाश निघंटु में इसका वर्णन गर्मी और पाचन को मजबूत करने के लिए किया गया है। सर्दी, जुकाम, खांसी, गले के लिए अदरक का काढ़ा और शहद का मिश्रण बहुत ही फायदेमंद है। ये गले को राहत और इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। नंबर 5 भी औषधि है गिलोय। अंत में हम बात करते हैं गिलोय की, जिसे सुश्रुत संहिता में अमृत कहा गया है। गिलोय इम्यून बूस्टिंग और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों के साथ सर्दी और जुकाम के लक्षण कम करने में मददगार है। गिलोय का रस या इसका काढ़ा सर्दी, खांसी के इलाज में बहुत असरदार होता है। ये श्वसन तंत्र को भी मजबूत बनाता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करता है, स्ट्रॉन्ग करता है गिलोय। तो ये थे 5 प्रमुख आयुर्वेदिक औषधि जो सर्दी और खांसी के इलाज में मॉडर्न मेडिसिन से भी ज़्यादा असरदार है। हमेशा याद रखें कि आयुर्वेद में संतुलन और स्वास्थ्य का बहुत महत्व है और कहीं भी औषधि का इस्तेमाल अपने आयुर्वेदिक चिकित्सक के सलाह पर ही करें। यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।